दुबई की इस मूसलाधार बारिश ने 2 लोगों की जान ले ली। अब सवाल ये आता है, दुबई जैसा एक डेजर्ट इलाका में आखिर इतना ज्यादा बारिश कैसे हो रहा है। कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है ये एक मैन मेड डिजास्टर है, यानी कि क्लाउड सीडिंग के थ्रू ये बारिश करवाया गया है। अब क्लाउड सीडिंग एक प्रोसेस होता है जहां पर साइंटिस्ट एयरक्राफ्ट का यूज करके बादलों के ऊपर कुछ केमिकल्स छिड़कते हैं, जिस कारण बादल में मॉइस्चराइजर बढ़ता है और फिर बारिश होती है। वहीं दूसरी तरफ कुछ एक्सपर्ट्स का ये कहना है ये एक क्लाइमेटिक चेंज के कारण हुआ है। वैसे आपको क्या लगता है, इन दोनों में से कौन सा रीजन हो सकता है? नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव कंटेंट देखने के लिए हमें फॉलो कीजिएगा। होप दिस हेल्प्स।